बहुत ज़्यादा हैवी तूफ़ान आ गया है लाहौर में। और ये सारे बोट टैंकियाँ शैंकियाँ ये हर चीज़ यहाँ से उड़ गई हैं। छतों की टैंकियाँ नीचे आ गई हैं। बहुत इस टाइम हैवी तूफ़ान लाहौर में चल रहा है इस टाइम। रोड वगैरह सारे उड़ गए हैं। सब अपने एहतियात करें, घरों में रहें।